जी नमस्ते। नमस्ते सर। कहाँ के हैं आप? मैं जयपुर से बिलोंग करता हूँ। आप जयपुर से बिलोंग करते हैं। काम क्या करते हैं आप? मेरा नर्सरी का है और पोस्ट ऑफिस में काम था। पोस्ट ऑफिस में क्या काम है? वही डाक बीपीएम का। अच्छा, डाक बीपीएम का और नर्सरी का, पेड़ पौधों की नर्सरी का। हमारे जो एमडी हैं डॉक्टर तारा प्रकाश तिवारी जी, वो भी पेड़ पौधों का स्वास्थ्य कैसा अच्छा रहे उस पर रिसर्च किए हुए इसलिए हैं। मुलाकात हुई थी। ओके ओके। आपको क्या बीमारी क्या थी? सर मैं ऐसे ठीक था, लेकिन एक दिन क्या है, मैंने ठंडा पानी पी लिया था तो गला मेरा बैठ गया था और कुछ खाने से इन्फेक्शन हो गया था गले के अंदर। तो 2 गांठ हो गई थी गले के अंदर। गांठ हो गई थी? गांठ हो गई। कितनी बड़ी बड़ी थी? हल्की गांठ थी, 2 गांठ थी। हल्की गांठ थी। तो फिर मैंने ईएनटी वाले डॉक्टर को दिखाया। हाँ। गले की बीमारी तो ईएनटी वाले को दिखाना जरूरी था। हाँ। तो मैंने प्राइवेट डॉक्टर को दिखाया था, विकास जोरवाल जी, हमारे बस्ती में बैठते हैं, अच्छे डॉक्टर है। तो उन्होंने क्या मेरे को 10 दिन की टेबलेट लिख के दी थी, भाई टेबलेट से ठीक होता अच्छी बात है, नहीं फिर ऑपरेशन करना पड़ेगा। ओके। फिर मैंने टेबलेट ली, लेकिन कोई रिजल्ट मिला नहीं। कोई रिजल्ट नहीं मिला। हाँ। सुनिएगा, टेबलेट ली इन्होंने 10 दिन तक, लेकिन कोई रिजल्ट नहीं मिला। ठीक है। फिर ऐसे ही क्या ये सर से मुलाकात हुई मेरे से, आशीष जी से थ्रू मिला था। आंवले के मैटर के अंदर आंवला खरीदने के डील करने के लिए आया हुआ था। लेकिन उसी तरह उन्होंने गले के बारे में पूछा। हाँ। तो उन्होंने बताया हमारे यहाँ से आप ठीक हो सकते हो आयुर्वेदिक लेने से। हाँ। तो उन्होंने मेरे को 5-7 यहाँ से इम्यूनिटी प्लस जूस, इम्यूनिटी प्लस ड्रॉप, वाटर मिक्स पाउडर और इन्होंने वाटर वाली ड्रॉप वाली, अल्कलाइन ड्रॉप, मतलब ऐसे प्रोडक्ट, मेदुहर अर्क। और क्या दिया? ये 5 प्रोडक्ट दिया। उन्होंने बोला आप कंटिन्यू यूज करो इनको। मतलब इम्यून प्लस ड्रॉप, इम्यून प्लस सिरप और मेदुहर अर्क और अल्कलाइन वाटर ड्रॉप, अल्कलाइन वाटर ड्रॉप और एक प्रोडक्ट होता। कोई बात नहीं, आप यहाँ देख के बता दीजिएगा। तो आपको ये प्रोडक्ट कितने दिन लिए आपने? उन्होंने बोला था 1 मंथ के लिए बोला था उन्होंने। 1 महीने के लिए? तो 1 महीने। हल्दी। अच्छा, टर्मरिक वाला, शहद वाला। अच्छा, शहद वाला, शहद वाला। अच्छा। ये आंवला जिंजर हनी। ओके। तो उनको लेने के लिए बोला मेरे को। ठीक है। मैं कंटिन्यू लिया इसको और मेरे को 15-20 दिन में आराम मिला। कंटिन्यू लिया तो बिल्कुल क्लियर हो गया। 45 दिन के अंदर, 1.5 महीने के अंदर। यानी अभी गांठे वाटे नहीं है? ऐसा कुछ नहीं है। ओके। अच्छा, मैंने ये भी सुना है कि पहले आपकी आवाज नहीं निकलती थी? नहीं, उस टाइम से नहीं निकली, मतलब जल्दी तो लोग थी, उसके बाद तो टेबलेट लेना स्टार्ट किया मैंने। अच्छा, आवाज बंद हो गई? बिल्कुल बंद हो गई थी, बिल्कुल। अच्छा, मतलब एकदम अब बिल्कुल ऐसे बात नहीं कर सकता था मैं आपसे, समझ नहीं पाओगे आप मेरी बात। अरे बाप रे। आप नोट करिए दोस्तों, इनकी आवाज निकलनी बंद हो गई थी, बात नहीं कर पाते थे, समझ नहीं पाते थे, इशारों में बात करते थे। और आज जो है ये बोल रहे हैं, हम सुन रहे हैं, बता रहे हैं। तो फिर आवाज आपकी कब से निकलनी शुरू हुई? 15 दिन के बाद मैंने यहाँ पर मेरे को बिलीव हो गया, मतलब अच्छी चीज है। फिर मैंने मेरी मम्मी जी को दिखाया। मेरी मम्मी की 20 साल से एलर्जी थी। हाँ। तो यहाँ से मैंने यहाँ से पिंडा तेल वगैरह इत्यादि तेल यहाँ से ट्रीटमेंट लिया डॉक्टर साहब से। जाते तेल लिया। तो मम्मी का भी ठीक हो गया। रक्त शोधक। मैं किसान नर्सरी का काम करता हूँ, तो फार्मेसी से मिलते रहते हैं। अच्छा। तो उनको बेचता रहता हूँ और मैंने यहाँ 8-10 लोगों को भेजा। 100% रिजल्ट है। फिर मेरे को लगा अच्छी चीज है, तो मैं इसको अभी स्टार्ट कर रहे हैं। ये होता है दोस्तों, इसलिए हम बार बार बोलते हैं, पहले इस्तेमाल करो, फिर विश्वास करो, और फिर विश्वास करके लोगों को बताना शुरू करो। तो ये एक चमत्कारिक परिणाम है कि गांठें ठीक हो गई, आवाज बंद हो गई थी, वो आवाज खुल गई, अभी आपके सामने बोल रहे हैं। तो ये है डॉक्टर नेचर के प्रोडक्ट्स का जलवा। थैंक यू दीपक जी। नमस्ते नेचर।